व्लॉग बनने से हैं, कैसा लग रहा है आपको? इतनी देर बाद देखकर कुछ तो चेंजिंग आई होगी। नहीं बल्कि नहीं चेंजिंग आई है। मौसम चेक करो यार, कमाल हो पड़ा है। मैं अब दोस्त को बुला रहा हूँ लेकिन वो आ नहीं रहा। अगर वो आया था तो फिर चलते हैं ज़रा बाहर, आपको ज़रा दिखाते हैं। सीधे उसके पास आया। हाँ चल, अभी हम आया खान टैंक के ढाबा वालों के पास भाईजान। लेट्स गो। चल चल बाबा जी, सेफ गार्ड हमने ले लिया है। एक सेफ गार्ड लिया और अरे ये रस्सी ली है। लगानी किस पे पता तो पड़, ये लगाना है हमने उस पर सीट पे। ठीक है, खड़ा हुआ होंडा। तो अब जाके लगवाते हैं। ये इसका थोड़ा काम करवाया बस, ठीक है। एक ये लगवाया और दूसरा एक इसका सेफ गार्ड लगवाया। बाकी इधर एक भाई की फरमाइश पे लगा रहे हैं 10 AK-47 इधर। क्यों भैया? ठीक, बाकी बताओ जाल लगे, जाल वगैरह लगवा लिया। बाकी अब और भाई टैंकी तैयार कर रहे हैं, चेक करो। हाँ ये इस तरह की। बाकी अब इसका काम कराते हैं, फिर आपको एंड में दिखाएंगे इसकी वीडियो बना के हैं। Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. नहीं इस तरह इसके साथ इस तरह नहीं है ना। बड़ी कार है इधर असली नहीं है, दूसरी तरफ थोड़ा थोड़ा ऊपर यार। इस तरह तो मैंने नहीं देखा। वो थोड़ी सी सीधी, थोड़ी सीधी करो यार, ज़्यादा नहीं करना। यकीन ना करो, खराब हो गया ना बस। थोड़ी सी सीधी बस। वीडियो बना रहे हो थोड़ी सी नहीं बस ऐसे रख के जैसे पहले आई थी इधर ही बस। ठीक है, वो खराब हो बस। ठीक है, ला दे। सिंपल बनी है और तो की लगवा लिया उन्होंने गोली से डाला 5-7। हाँ 4 मैगजीन रखा दें, सटा दे 5-6। वो ठीक है यार, पहले गोलियां से खोल। ठीक है, नफरत करते हैं साइड पे। ये थोड़ा उसको ज़्यादा ये पीछे नहीं है, ऐसी चिकन लाना है अभी। ये देखना केड़ा हुआ पड़ा, इधर से भी है इस तरह। ये है ना, इस तरह ये करना।
आज तकरीबन 3 दिन गुजर गए हैं सर्विस करवाए को बाइक को। 3 दिन बाद बना रहा हूँ वीडियो, ठीक है यार। सर्विस करवाया, सर्विस करवा के बाद गाड़ी खड़ा रहा है, उसके बाद और स्टार्ट ही नहीं किया, निकालना दूर के बाद स्टार्ट भी नहीं किया, बाइक ऐसे ही खड़ा हुआ है। कपड़े बस लपेट बूट के खड़ा कर दिया, ठीक है। निकालेंगे उसको, अभी थोड़ा काम करवाना है इसका सोच रहा हूँ। देखो अब कब टाइम मिलता है, बस कॉलेज से घर बाहर और फिर गाड़ी। थक पे आया हूँ, नज़ारे ले रहे हैं इधर, ठीक है। तो बस अभी बाइक खड़ा हुआ है, तो यही और क्या है। बस अभी से काम करवाएंगे बाइक का। फर्स्ट टाइम सर्विस करवाई थी ना, तो वो सर्विस वाला ने चस भी नहीं कराई, बस आएंगे उसने पानी फेरा है, हल्का सा उसने कपड़ा लेके मारा है, चल भी गाँव। अब भाईजान बाइक धोना है नहीं बाहर से, घर ही धोना है, ख़ुद सर्विस करवाएंगे इसको, सही चस्के की कोना कोना साफ़ करेंगे और सही इसको साफ़ करेंगे ना। तो वो आगे वीडियो बनाऊंगा मैं उसकी, किस तरह साफ़ करना है इसको। तो वो सर्विस वाले ने बस टैंकी पे कपड़ा मारा है, चल भी गाँव हो गई, उसने रगड़ा ही नहीं है बाइक को। खैर ऐसे ही खड़ा हुआ बाइक, ठीक है। तो आज यार व्लॉग मैंने बनाना था, मैं क्या करूं, बस नहीं बनता, मैं क्या करूं यार, नहीं बनता मेरे से। तो खैर बनाया हुआ, ये चेक करना, ठीक है। आगे फिर इसको काम करवाएंगे, जल्द वीडियो आएगी, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।